नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube चैनल ऑटोमोटिव सोल्यूशन में आपका स्वागत है। आज का जो मेरे पास गाड़ी है वो फोर्ड इको स्पोर्ट्स है। जो गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रहा है तो इधर इसका स्विच ऑन कर लेते हैं। स्विच ऑन करने के बाद ही स्टार्ट करेंगे तो इसमें क्या प्रॉब्लम आ रहा है वो मैं आपको बताऊँगा। पहले स्विच ऑन नहीं हो रहा है इसका, ये चाबी को एम्बुलाइजर के पास रखना पड़ेगा, की के पास रखना पड़ेगा। देख सकते हैं मैंने ऑन कर दिया है तो कंटिन्यू प्लस कर रहा है लाइट, आप देख सकते हो। सारी लाइटें होने पर गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रहा। तो प्लस भी पाँव रख के मैं स्टार्ट कर रहा हूँ बट स्टार्ट नहीं हो रहा है। तो ये प्रॉब्लम आ रहा है इसके अंदर। इस प्रॉब्लम को सॉर्ट आउट करते हैं तो इसमें क्या प्रॉब्लम है वो चीज़ का फाइंड करेंगे। तो सबसे पहले स्कैन टूल लगाएंगे अपन इसमें। इको स्पोर्ट 1.5 लीटर डीजल इंजन है। वहाँ भी देख सकते हो आप, ब्रेक फ्लड वगैरह लाइट शो कर रहा है और स्टीयरिंग कर रहा है, ये पैटर्न दिखा रहा है। फेस क्लच भी दिखा रहा था पर स्टार्ट नहीं हो रहा है, कंटिन्यू ब्लिंक कर रहा है। मैं गेम दिखा देता हूँ, स्टार्ट कर रहा हूँ पर स्टार्ट नहीं हो रहा है। चाबी मैंने वहाँ लगा रखी है एंटीना के पास में, तो स्टार्ट नहीं हो रहा है। तो इसको फाइंड करते हैं क्या प्रॉब्लम है क्या प्रॉब्लम नहीं है। स्टार्ट करने की कोशिश करेंगे इसको। सारा कुछ ओपन कर रखा है मैंने पर गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही है। तो इसी प्रॉब्लम के लिए आई थी, क्लच प्रेस कर रखा है लेकिन स्टार्ट नहीं हो रही। यही कंडीशन है कि गाड़ी क्यों नहीं स्टार्ट हो रही है। वापस अगेन स्टार्ट करने की कोशिश करते हैं। वापस अगेन मेरे एंटीना के पास रख के कुछ बटन को प्रेस करना पड़ेगा। मेरी लाइट आ चुकी है, देख सकते हो कंटिन्यू प्लस कर रहा है। बार बार प्लस प्रेस कर रहा हूँ तो स्टार्ट नहीं हो रहा है। तो इस प्रॉब्लम को सॉर्ट आउट करते हैं। और क्या है इसमें, स्कैन टूल मैंने लगा लिया है, आप देख सकते हो मेरा इसमें ये स्कैन टूल है, टेक्स्ट टूल है। तो इसमें 10 कोड दिखा रहा है। तो डिप्लोमेंट का दिखा रहा है जो कि एयरबैग इसमें डैमेज है। तो कम्युनिकेशन लॉस का दिखा रहा है, इंजन कंट्रोल मॉड्यूल, पावर ट्रेन कंट्रोल मॉड्यूल, पीसी नोटिफिकेशन दिखा रहा है, रेजिस्टेंस का दिखा रहा है। तो ये सारे कोड दिखा रहा है। तो एक बार क्लियर करते हैं तो देखते हैं क्या इसका कंडीशन है। तो क्लियर कर लेते हैं एक बार। फिल करने के बाद दिखाऊंगा आपको। इधर भी दिखा देता हूँ कि अभी भी प्लस कर रहा है तो गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रहा, क्योंकि एंटीना वगैरह का सारा प्रॉपर से लगा हुआ है, तो बटन का लगा हुआ है। इधर एंटीना भी दिखा देता हूँ आपको। यहाँ एक एंटीना होता है, इसका ये कर रहा है लगा रहता है। तो एंटीना कनेक्टर वगैरह प्रॉपर लगा हुआ है, ये दिखा देता हूँ आपको। ये कनेक्टर लगा हुआ है, फिर भी गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रहा है मेरा। तो इस प्रॉब्लम को फाइंड करते हैं और क्या है। तो वापस से DTC मेरा 10 DTC दिखा रहा है। इसके लिए डिप्लोमेंट दिखा रहा है, ऐसा कोई इशू नहीं है। और एक दिखा रहा है कम्युनिकेशन विथ इंजन कंट्रोल मॉड्यूल, पीसी पावर ट्रेन कंट्रोल मॉड्यूल, पीसी लॉस। तो इसको देखते हैं कि डायग्नोज करते हैं क्या प्रॉब्लम है क्या नहीं है। वीडियो में कंटिन्यू बने रहिए, चेक करते हैं क्या फेलियर इसमें। और इसका जो FCDM है, फ्रंट कंट्रोल डिस्प्ले इंटरफेस मॉड्यूल, इसको देखते हैं क्या DTC है। इसमें वही DTC है। तो ये लग कर दिया है मैंने। तो इसमें भी यही कोड आ रहे हैं कम्युनिकेशन इंजन कंट्रोल के। तो एयरबैग फटने की वजह से आ रहे थे, गाड़ी एक्सीडेंट हो गई थी। देखते हैं क्या प्रॉब्लम है क्या नहीं है। 1.5 लीटर का है, मेरा फोर्ड का इको स्पोर्ट्स है, डीजल गाड़ी है। गाड़ी अभी भी स्टार्ट नहीं हो रहा और फ्लश भी कर रहा है, आप देख सकते हो। कंटिन्यू फ्लशिंग कर रहा है, जाने के बाद भी फ्लश कर रहा है। तो इस प्रॉब्लम को फाइंड करेंगे, कंटिन्यू वीडियो बने रहिए। इधर से भी दिखा देता हूँ कि मेरा इको स्पोर्ट है। इधर क्या देगा DTC आई है, इसकी बैजिंग दिखा देता हूँ। बाहर वाले फ्यूज़ तो मैंने कम्प्लीटली चेक कर लिए हैं। बाहर वाले फ्यूज़ में कोई भी प्रॉब्लम नहीं था, एक ब्रेक डाउन था, वो तो मैंने क्लियर लगा दिया है। तो इधर का तो मेरा सब कुछ क्लियर है। इधर का भी दिखा देता हूँ आपको, इंजन भी। तो ये मेरा इधर तो कुछ भी नहीं है, सारे लगा दिए, कंप्लीट कर दिया है। अंदर के भी दिखा देता हूँ आपको। अंदर के फ्यूज़ भी मैंने टोटली चेक कर लिया है। एक मेरे को ब्रेक मिला था फ्यूज़, तो मैंने इसको सही कर दिया है। फिर भी मेरा प्रॉब्लम सॉर्ट आउट नहीं हुआ है। सारे फ्यूज़ 1 बाय 1 चेक कर लिया है। और इधर का दिखा दूँ तो आपको मैंने इसके BCM वगैरह भी सारे कनेक्टर लगा दिए हैं।
तो इधर भी मेरा कोई फॉल्ट नहीं मिला है। मैंने कनेक्टर सारे निकाल के वापस से रिटर्न लगा दिए हैं। अब मेरा बचता है ये 2 कनेक्टर, इनको एक बार वापस से रिमूव करूँगा और वापस से इनको निकाल के दोबारा से लगाऊंगा। हो सकता है मेरा प्रॉब्लम इन्हीं में हो, तो एक बार निकाल के दोबारा से फिक्स करूँगा। तो ये 10 का मैंने गुट्टा में ले लिया है। इसको ओपन करेंगे, दोनों को ओपन करके बाद में आपको वीडियो में दिखाऊँगा तो क्या प्रॉब्लम है क्या नहीं है। इधर से कुछ भी प्रॉब्लम नहीं मिल रहा है मेरा। इधर भी मैंने सारा कुछ देख लिया अंदर से इंटरनल कि कुछ भी नहीं है इसके अंदर, तो सारा कुछ मैंने ओपन कर रखा है इधर से। तो फॉल्ट कहाँ पर है वो एक बार डायग्नोस करेंगे। ये फॉल्ट का मेरे को भी पता नहीं है, तो 1 बाय 1 CD वाइज सारे देखेंगे। इधर भी मेरा ये BCM है, ये मेरा क्या बोलते हैं इसको, BCM ये नहीं है, सॉरी ये मेरा BCM है। तो इसको एक बार चेक करेंगे क्या प्रॉब्लम है। ये मेरा कौन कंपनी का है, तो क्या कहाँ फॉल्ट है वो सारी चीज़ें चेक करेंगे। तो एक बार चेक करते हैं। मेरा BCM ये वाला है, सारा इसका बॉडी कंट्रोल यूनिट है। तो देखते हैं फॉल्ट कहाँ पर है। तो फॉल्ट को निकालने के लिए सबसे पहले इनको जो कनेक्टिविटी है इनकी वो सारी एक बार रिमूव रिफिट करेंगे। कई बार क्या होता है मॉइस्चर वगैरह की वजह से प्रॉब्लम आ जाता है। तो देखते हैं एक बार, रिमूव कर रहा हूँ इसको। सबसे मैंने ओपन कर लिया है, इसको निकाल के देखेंगे एक बार। कंप्लीटली थोड़ा खोलना पड़ेगा मेरे को। कनेक्टर को रिमूव फिक्स करेंगे कंप्लीटली। ये मैंने ओपन कर लिया है, जैसा दिख नहीं रहा है। पिनें वगैरह सारी ओके है। BCM को मैंने निकाल के लगा दिया था। एक बार ये कनेक्टर भी रिमूव करूँगा मैं, तो फिर देखते हैं रिमूव करके। ये वाला भी रिमूव करना है, मैंने दूसरा कनेक्टर भी रिमूव करना है। उसके बाद में देखते हैं क्या प्रॉब्लम है। तो अच्छे से मैंने क्लीन कर लिया है इनको, एयर वगैरह मार के। तो इनको वापस से फिक्स करूँगा सभी कनेक्टरों को मैं। फिक्स कर लेते हैं, फिक्स करने के बाद दिखाऊंगा आपको वीडियो में। तो एक बार मैं प्रॉपर फिक्स कर देता हूँ। तो इधर का मैंने कंप्लीट ये लगा दिया है, आप देख सकते हो। वापस से मैंने फिक्स कर दिया है और इधर का भी सारा कंप्लीट फिटिंग कर दिया है। इधर का फ्यूज़ का तो कुछ भी मेरा प्रॉब्लम नहीं था। तो फ्यूज़ वगैरह मैंने अच्छे से चेक कर लिया है, इन और इनसाइड के और आउटसाइड के, इंजन कंपार्टमेंट के और पैसेंजर कंपार्टमेंट के। तो हमेशा नोटिस रखना है कि जब भी कुछ ऐसा इशू हो तो बाहर के रिले और फ्यूज़ सारे चेक करने होते हैं। तो मैंने रिले और फ्यूज़ सारा चेक कर लिया था। उसके बाद में जो मेरे कनेक्टर थे, बार वाला रिले दिखा देता हूँ अगर एम्बुलाइजर का जब भी प्रॉब्लम आए। तो ये जो ब्लैक कलर का रिले है इसको भी चेक करना होता है। जबकि मैंने इसको चेक कर लिया है, इससे मेरा कोई इशू नहीं है। तो सारे फ्यूज़ भी चेक कर लिए हैं, इसमें भी कोई इशू नहीं है। तो सारी कुछ चीज़ें चेक करनी होती है। तो इधर का सारे फ्यूज चेक करने के बाद में ECM वगैरह सारा चेक कर लिया था मैंने। तो इधर के भी सारे कनेक्टर एक बार रिमूव रिफिक्स करने होते हैं। तो ECM BCM के सारे कनेक्टर रिमूव रिफिक्स किए मैंने। फ्यूज़ को भी चेक करना होता है। तो लास्ट में जो मेरा बचता है, जो कनेक्शन जो इन आउट होता है, वो कनेक्शन के लिए वापस से मैंने अच्छे तरीके से रिमूव फिक्स करके एयर को क्लीन करके लगाया है। गाड़ी एक्सीडेंट था मेरा, तो सारी फिटिंग ओपन रिफिटिंग हुई थी और गाड़ी स्टार्ट नहीं था। तो गाड़ी एक्सीडेंट होने के बाद में स्टार्ट नहीं हो रहा था। तो इधर से सारा कुछ कंप्लीट कर लिया है मैंने। तो वो एम्बुलाइजर का प्रॉब्लम सॉर्ट आउट हुआ या नहीं हुआ वो चीज़ देखते हैं। तो ये सारी चीज़ करने के बाद में अपन उसको लेफ्ट साइड राइट साइड में चलते हैं और चेक करते हैं कि मेरा एम्बुलाइजर का लाइट गया है कि गया। तो आप देख सकते हो मेरा एम्बुलाइजर का लाइट चला गया है और वो अदर लाइट्स थी वो भी चली गई है। तो वापस मैं ऑफ़ करके दिखा देता हूँ, एक बार आपको इग्निशन ऑन करके दिखा देता हूँ। थोड़ा सा मेरा एम्बुलाइजर को वापस से कुछ बटन करना पड़ेगा। थोड़ा सा मेरा कैमरा पकड़ने वाला कोई नहीं है। तो वापस मैंने ऑन कर दिया है, आप देख सकते हो। और मेरा एम्बुलाइजर का लाइट चला गया है, मेरा प्रॉब्लम सॉर्ट आउट हो गया है। तो मैं एक बार इसको आपको क्लीन करके भी दिखा देता हूँ। तो जब भी ऐसा कोई प्रॉब्लम आए तो ऐसा हमें चेक करना है 1 बाय 1। तो इधर से स्कैन टूल भी दिखा देता हूँ कि स्कैन टूल में क्या कोड आ रहा है। तो बैक नहीं करना है, सारे DTC क्लियर कोड करने हैं, चूँकि मैं कर रहा हूँ। और इसमें देखते हैं कि कितने कोड मेरे शेष रह गए, जबकि पहले 10 कोड आ रहा था इसके अंदर। तो टोटली कोड कितने आ रहे हैं इसमें वापस से, वो सारी चीज़ क्लियर करेंगे। तो जब तक ये चल रहा है मैं आपको दिखा देता हूँ। इधर का मेरा सारी चीज़ें क्लियर हो गई है। तो ये मेरा इको स्पोर्ट था 1.5 लीटर का डीजल इंजन। और इसमें एम्बुलाइजर की लाइट जब भी ब्लिंक करे कंटिन्यू तो गाड़ी स्टार्ट नहीं होगा।
एंटीना को चेक करना होता है, सारे फ्यूज चेक करने होते हैं, रिले चेक करना होता है और सारे जितने भी कनेक्शन है वो सारे चेक करने होते हैं। और ये दूसरा मेरा ये भी नहीं चल रहा था, ब्लोअर भी मेरा चलने लग गया, लाइट आ गया है, आप देख सकते हो। डिस्प्ले के अंदर थोड़ा डिस्प्ले थोड़ा डैमेज है पर लाइट आ गया है, ये देख सकते हो। पहले लाइट नहीं आ रहा था, ये भी लाइट आ गया है मेरा। तो ये लाइट नहीं आएगा तब भी मेरा प्रॉब्लम रहेगा। तो इससे सारी कनेक्टिविटी है जितनी भी है, एंटीना भी मेरा वर्किंग नहीं कर रहा था। तो ये सारे एंटीना चेक करना होता है, लॉगिनेट चेक करना होता है, रिले फ्यूज चेक करने होते हैं, ये सारी चीज़ चेक करनी है। तो जितना भी एम्बुलाइज सिक्योरिटी सिस्टम है एम्बुलाइजर का वो पूरा कंप्लीट चेक करना है। तो इधर देख लेते हैं मेरा क्लियर हुआ कि नहीं हुआ। तो इधर मेरा क्लियर हो गया है, तो एक बार DTC रिपोर्ट कर लेते हैं। आप अभी भी देख सकते हो डिप्लोमेंट का तो आएगा, मेरे को इससे कोई दिक्कत नहीं है। तो इधर से जो मेरा कैन कम्युनिकेशन का लाइट आ रहा था वो लाइट नहीं आ रहा है, कम्युनिकेशन इंजन कंट्रोल का, तो ये क्लियर नहीं होंगे, तो कोई दिक्कत नहीं है। और मेरा इधर सारे DTC क्लियर है। ओनली मेरा जो इसमें FCDI में है वो उसमें देख लेते हैं उसमें क्या कोड आ रहा है। तो इसमें अभी भी डिप्लोमेंट का ही आ रहा है। तो मैंने एयरबैग का कनेक्टर हटा दिया था, क्योंकि एयरबैग मॉड्यूल का कनेक्टर हटा दिया था, इसलिए हटा दिया था मैंने क्योंकि मेरा एयरबैग डैमेज था। तो इससे कोई प्रॉब्लम ना हो, कोई रेजिस्टेंस का इशू ना हो सकता है गाड़ी इसकी वजह से भी स्टार्ट नहीं हो। क्योंकि जो न्यू जनरेशन BS6 है उनमें अगर ECM आपका एयरबैग अगर डिप्लोमेंट हो जाता है तो उसके बाद में सीट बेल्ट और जब तक एयरबैग में मॉड्यूल नहीं लगेगा जब तक गाड़ी स्टार्ट नहीं होगा। ये भी नोटिस में आपको जानकारी रखनी है। BS6 की जितनी भी गाड़ियाँ हैं, तो जो भी न्यू जनरेशन आ रही है 2021 के बाद 22 के बाद 22 में जो गाड़ियाँ आ रही थी 22 से जितनी भी गाड़ियाँ आ रही है उनमें यही रहेगा। तो इधर कुछ भी नहीं है। तो अपन एक बार क्लच को प्रेस करके स्टार्ट करने की कोशिश करेंगे। तो सबसे पहले मैं इसको हटा लेता हूँ। तो क्लच को प्रेस कर लिया है मैंने। क्लच प्रेस करने के बाद मैं गाड़ी को स्टार्ट करूँगा। सबसे पहले पुश बटन को क्लियर कर लेते हैं, फिर पुश बटन दबा देता हूँ। तो स्टार्ट करेंगे, स्टार्ट करने के बाद में आपको बताऊँ। आप देख सकते हो मैं स्टार्ट कर रहा हूँ तो सेल्फ लेने लग गई है मेरी गाड़ी। तो मेरा प्रॉब्लम एम्बुलाइजर का जो प्रॉब्लम था, तो DTC जो इसमें DTC भी कुछ शो नहीं हो रहा था एम्बुलाइजर का, पर यहाँ पर लाइट नहीं आ रहा था। तो वापस मैं अगेन दिखा देता हूँ आपको कि ये मेरा क्यों इशू आ रहा था। स्विच ऑन कर दिया है मैंने। स्विच ऑन करने के बाद में देखते हैं, ब्लिंक बिल्कुल भी नहीं कर रहा है, आप देख सकते हो। तो एम्बुलाइजर का मेरा फॉल्ट बिल्कुल क्लियर हो गया है। तो ऐसे आप फॉल्ट को क्लियर कर सकते हो एम्बुलाइजर का। जब भी फोर्ड इको स्पोर्ट में या जितनी भी फोर्ड की गाड़ियाँ हैं सेम प्रोसेस रहेगा, यही प्रॉब्लम रहता है। तो इसमें यही करना होता है कि क्या करना है क्या नहीं करना है, वो A to Z मैंने आपको वीडियो में बताया है। तो मेरा गाड़ी का प्रॉब्लम सॉर्ट आउट हो गया है। वापस अगेन मैं स्टार्ट करके दिखा देता हूँ। क्लच को प्रेस करना है और पुश बटन को पुश करना है। तो ऐसे करके दिखा देता है। एक बार बाहर का इंजन भी दिखा देता हूँ मैं आपको कि क्रैंक हो रहा कि नहीं हो रहा। पहले क्रैंक करो, हाँ कर, पुश बटन दो। तो आप देख सकते हो मेरा गाड़ी स्टार्ट हो रहा है। वापस अगेन करो, वापस दबाओ। तो आप देख सकते हो क्रैंक लेने लग गया है। और इधर का लाइट भी दिखा देता हूँ मैं आपको। तो मेरा इसमें कुछ भी लाइट नहीं आ रहा है। तो मेरा यही प्रॉब्लम सॉर्ट आउट हो जाता है। तो थैंक यू दोस्तों, चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। मेरा प्रॉब्लम सॉर्ट आउट हो गया है एम्बुलेंस। फाइनली मैंने गाड़ी स्टार्ट कर दी है, आप देख सकते हो कंप्लीट मेरा गाड़ी स्टार्ट हो गया है। नॉर्मल तरीके से स्टार्ट हो रहा है, ऐसा कुछ भी इशू नहीं है। कैसे स्टार्ट कर रहे हैं कैसे नहीं किया मैंने वैसे आपको सारा प्रोसेस दिखाया है। मेरा गाड़ी कंप्लीट स्टार्ट हो गया है। बाहर से आपको दिखाने का मकसद है कि आपको ऐसे देखना है कि आप फेक वीडियो बना रहा है। ऐसे फेक वीडियो नहीं बनाता मैं, कंप्लीट जो जेन्युइन होता है वही चीज़ करता हूँ। तो इधर का भी दिखा देता हूँ मैं आपको कि कोई चेक लाइट वगैरह तो आ रहा है मेरा भी, क्योंकि मैंने बेल्टें वगैरह नहीं लगाई है, बिल्कुल शॉर्ट में स्टार्ट किया है अभी मैंने इसको। तो सारा चीज़ों की फिटिंग करूँगा प्रॉपर, उसके बाद ही बता पाऊँगा मैं आपको कि क्या DTC है। तो मैंने इसका आपको हमने एम्बुलाइजर से रिलेटिव चीज़ों का काम किया है। तो एक बार कंप्लीट इसको फिटिंग करेंगे और फिर आपका जो एम्बुलाइजर से रिलेटिव प्रॉब्लम था मेरा वो सॉर्ट आउट हो गया है। तो थैंक यू।